ये बतख अपने लिए सस्ता सा हवाई जहाज बना रहा है, लेकिन आटा से। और आटा से ही जहाज का नट वोल्ट भी बनाता है। लगता है ये सब इसने ऑनलाइन सीखा है। फिर जलेबी की तरह घुमा घुमा के जहाज का पंखा बनाता है। अच्छा। और डांस करते हुए जाता है। फिर उसे पकने के लिए डाल देता है। हम संतोष पागल नहीं। तो जहाज का नट वोल्ट तैयार हो जाता है। उसके बाद बतख ने आटा से एक कंप्लीट जहाज बना दिया, क्योंकि सिर्फ बतख को पता है कि आटा का जहाज है, जहाज को नहीं। टेस्ट फ्लाई करने से पहले अपने लिए आटा का हेलमेट बनाया। फिर फ्लाइंग टेस्ट किया, लेकिन अचानक हवाई जहाज को पता चल जाता है कि मैं आटा का बना हूँ, जिससे स्पीड का कांटा भी टूट के बिखर जाता है। आज मैं मर गया भैया। जहाज को जमीन से टकराने के पहले ही बतख ने संभाल लिया। तेरी बहन ब्याह करवा का। तभी बारिश। अब तू गया बेटा। बारिश से बतख का हवाई जहाज पिघलने लगता है, क्योंकि जहाज आटा का बना था। मैं चला जाऊंगा।